आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने मुबारक से हांडी की तरह आवाज़ आती थी। हज़रत अब्दुल्लाह बिन शखीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में हाजिर हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने में रोने की आवाज़ हांडी की आवाज़ के मानिंद थी। कि इसका मतलब है जिस तरह हांडी जो है चूल्हे पर उबलती है, इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने मुबारक से रोने की आवाज़ उबलने के मानिंद थी। राहु अबू दाऊद।